कुछ आवाजें सुनवाएंगे, तो आपको बताना होगा कि आपको कितनी आवाजें सुनाई पड़ी। चलिए एक्टिविटी स्टार्ट करें। चलिए स्टार्ट होता है आपका टाइम। चलिए टाइम आपका आउट हो गया, आंखें खोल लीजिए। तो हमें बताइए कितनी आवाज सुनी बेटा, उंगली बताइए। एक पंखे की, पंखे की, और कुर्सी की, हाँ, गेट की, हाँ, और मैम कॉपी की, हाँ, और चलने की, चलने की। और कितनी हो गई? 5।